यो व्हाट्सअप गाइस, तो आज अपन लेने जा रहे हैं एक न्यू डॉग गाइस। यार मैंने इंट्रो में मेरे को इतनी खुशी हुई गाइस, तो मैंने सीधा ही बोल दिया गाइस यार आज अपन लाएंगे न्यू डॉग। फिर वो अपने डॉगियों का देखते हैं हाल बेहाल हो जाएगा। देखते हैं गाइस वो लड़ाई करते हैं या फिर दोस्त बन जाते हैं। चलो सबसे पहले तो डॉगी को लेने चलते हैं। वो घर पे बैठे हैं अपने डॉगीज, अपन उनका दोस्त और ले आएंगे। चलो गाइस सबसे पहले तो चलता हूँ। और सबसे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करो और लाइक करना ना भूलें। चलो गाइस मैंने गाड़ी तो चला ली है। तो गाइस यार अभी मैं गाड़ी चलाते चलाते गाइस यार आजकल बारिश फुल होती रहती है। तो गाइस सुबह देखो शाम देखो बारिश ही है। तभी गाइस बारिश को जाने दो गाइस, कोई बात नहीं, अपना क्या लेते हैं, अपने तो फुल स्पीड में भगाएंगे। अरे गाइस यार पेट्रोल कम हो गया, कोई बात नहीं, इधर मेरा दोस्त की गाड़ी खड़ी है उसको ले जाऊंगा। अरे यार जल्दी से जाऊँ जल्दी से उधर। हाँ बस ये आ गया डॉग सेंटर, थोड़ा सा आगे डॉग सेंटर आ जाएगा। गाइस यार मैं भी डॉग सेंटर आ चुका हूँ गाइस यार। और मैं अरे मेरे को क्यों मार रहा है वो साइड वक्त। गाइस यार इसने मेरे को मारा। गाइस ये बहुत बनता 2 मिनट में, इसको सलटा देता हूँ 2 मिनट। न्यू डॉगी लेने चलते हैं। इतनी खुशी हो रही है कि मेरे से संभला नहीं। गाइस मैंने न्यू डॉगी ले लिया है, आपको उसकी पूंछ और पैर पीछे दिख रहे होंगे। तो गाइस यार ये है हमारा न्यू डॉग। अरे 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 गाइस यार ये हमारा न्यू डॉग है गाइस। और अभी हमने इसका नाम नहीं सोचा। अगर आपने इसका नाम सोच लिया तो हमारे कमेंट में जाके बताएं कि हम इस डॉगी का क्या नाम रखें। तो गाइस यार इसको सबसे पहले मैं घर पे लेके जाता हूँ, फिर देखते हैं इन दोनों के आपस में लड़ाई होती है या फिर नहीं। तो और गाइस यार मैंने ज़्यादा स्पीड में भगा ली। गाइस यार ये डॉगी मेरे ढंग से बैठता ही नहीं गाइस। अरे भिड़ी कोई बात नहीं गाइस, इधर से ही चले जाएंगे, इधर से भाग जाता हूँ, कूद जाऊँगा गाइस मैं। हाँ गाइस यार मैं इधर से कूद के सीधा अपने घर पर पहुँच चुका हूँ। यार मेरा डॉगी, हाँ डॉगी भी आ गया। लेकिन ये डॉगी लोग इतनी ऊंचाई से कूद कैसे लेते हुए। कोई बात नहीं गाइस यार अपन आ चुके हैं और अपना डॉगी भी आ चुका है। गाइस यार मेरा डॉगी नीचे बैठा है और मैं ऊपर हूँ। गाइस यार मेरे को लग रहा है वो लोग आकर जंग ना कर दे। यार वो नीचे है, उसको देख लिया उसने देख पूरा। गाइस यार ये देखिए अरे यार गोल्डन, अबे जाना उधर। गाइस यार दिखा रहा हूँ आपको मैं, अबे जाना। गाइस यार ये सीढ़ियों पर ही खड़ा है। बे चल आजा मेरे पीछे। उरु तेरी गाइस यार मेरे पीछे देखो। हाँ भाई ये कौन है। अरे यार ये तुम्हारा न्यू भाई, मतलब कि मेरा न्यू डॉग। मैं इसने चपेट तार देनी है। अरे यार क्यों तुम लोग इतने पंजाबी क्यों हो गए वे। क्योंकि इसको देख के हमको गुस्सा आता है। अरे यार तुम लोगों का दोस्त तो है, देखो कितने प्यार से बैठा है बेचारा। अरे बेचारा चिम्मू गया है गाँव, अगर वो गाँव से आया ना सबसे पहले इसको ही मारेगा। तो गाइस यार मैं कह रहा था इनको तो एक्सेप्टेड है, अब वो चिंपू आएगा ना जब गाँव से। गाइस यार वो गाँव गया हुआ है चिंपू, अभी गाँव से जब आएगा ना गाइस यार तो अपन उसको सरप्राइज देंगे। अबे सुनो, अगर तुमने किसी ने भी बताया ना मैं तुम्हारी खाल उधेड़ दूंगा। तो गाइस यार मैं कह रहा था
हाँ गाइज यार, ये तो आराम से मान गए गाइज। मैंने तो सोचा ये बहुत ज़्यादा मुश्किल करें। उड़ो तेरी, ये तो मेरे पीछे खड़े थे। बात कर लो, आराम से कर लो। अरे यार नहीं, मैं तो बात थोड़ी कर रहा था यार। आप बात नहीं करते ना, क्या करते हैं? अरे यार, इतना लंबा बोलने की कोई ज़रूरत नहीं। अच्छा तो मैं भौंकूँ आप पे? भौ भौ भौ। नहीं यार, भौंकना भी नहीं, भौ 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 करके। गाइस यार आप कमेंट में बताना मैंने सही किया या फिर गलत। गाइस यार मैंने सही तो किया गाइस। इनका एक और भाई आ गया, वैसे भी ये झगड़ते रहते थे। अरे हाँ यार, ये बात तो सही है, पर ये हमारे कलर का नहीं है, ये ज़्यादा ही है। अरे कोई बात नहीं गाइस, कोई बात नहीं, ये है तो सही ना, मस्त तुम्हारा दोस्त। अरे हाँ यार, सही बात है, ये भी बोलता नहीं तो किसको अभी शर्म आएगी। अरे जैसे हम बोलते हैं वैसे बोल। अरे नहीं बोलेगा भाई, ये 2-3 दिन रुक जाएगा फिर बोलेगा। तब तक तुम लोग घर पे बैठो, वरना मैं तुम्हारे चापड़ लगा दूंगा। अरे ये देखिए दीदी, मैंने नया डॉगी ले लिया। ओ नया डॉगी, इधर हो। हाँ, कितने रुपए में लिया? अरे कितने रुपए में लिया नोले? अरे मैंने 4,000 में लिया था इसको। 4,000 नहीं, अरे पहले मुझे 4,000 में तो मेरी छूट भी नहीं मिलती। चल मेरे को देना। अरे मैं आपको नहीं दे सकता, ये मेरा डॉगी है। अरे दीदी, वरना मैं तेरी गाड़ी में बैठ जाऊंगी। अरे गाड़ी से उतरिए, गाड़ी से उतरिए। अरे तूने मेरे को दीदी नहीं बुलाई हो, तो दीदी ने मेरे को बेबी बुलाया। हाँ आंटी। अभी आंटी मैं तो उतरूँगी ही नहीं, तू बोलती जा, मतलब तू बोलते हो जो। अरे आंटी, चाची, मामी, ससुरी सारी चुप करके उतर जाना। और नहीं उतरूँगी, तू जैसी नोला है, मैं जैसे अच्छी हूँ। रुक जा यार, इसको गाड़ी से उड़ा दूँ, मन कर रहा है। ये नोला, वो पीछे से गन कौन चला रही, उसको उड़ाना, पिछवाड़े में मार उसके। अरे मारूंगा इसके पिछवाड़े पे। ये चोल ना, मेरे को तेरी बीवी बना लेना, शादी हो जाएगी अपनी। अबे मारूंगा तेरा, शादी करने को कह रही है गाइस यार ये। अरे वही मैं तेरी मारूंगा, ठीक जा। अच्छा तू मेरे मारेगा, मतलब तू मारेगा मेरे, तू मारेगी या फिर मारेगा? मारूंगा और मारूंगी। तो गाइस यार, ये एकदम बेवड़ा है, लेकिन आपको नहीं बनना तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। तो गाइस अभी हम पार्टी में आए हैं, थोड़े से ढूंढके लगा लेते हैं। चलो डॉगी लोग तुम यहाँ पे खड़े रहो। वो किधर गया नल्ला कहीं का? अरे वो तो गया बाहर। अच्छा उसकी ननिया पार हो गई, वो तो बारी बारी मेरे को ही मारे जा रहा था। अरे कोई बात नहीं, अब भी मारेगा। चलो भाई लोग नाचते हैं गाइस यार हम। और मेरा न्यू डॉगी आ गया, टिंपरा ले बैठा बैठा। कर लिए बात मुझसे रात, मेरी जात मुझसे कर लिया तुमने बात मुझसे, एक नंबर तुझे गंबर
हाय साल शेकी शेकी हाय किती सुंदर वॉज अ डिम्पल जेवायची देते एक नंबर हाय साल शेकी शेकी हाय किती सुंदर वॉज अ डिम्पल जेवायची देते। मैं बारिश कर दूं पैसे की जो तू हो जाए मेरी, मैं बारिश कर दूं पैसे की। अबे गाइस यार मैं इसको ही मार के छोड़ूंगा। ये लोगों ने मेरा बेहाल कर रखा है दिमाग। ओ सॉरी दिमाग नहीं, कब कान खा गए ये लोग। इनको कह रहा हूँ चुप हो जा गाइस यार, ये कब के चुप नहीं हो रहे। अरे यार ये आवाज़ भी फुल हो रही है ना, अपने कान में लग रही है, तभी मैंने साउंड ऑफ कर रखा है। हाँ अगर मैं साउंड ऑन करता ना मेरी आवाज़ सुनती नहीं, हरी पहले भी जाके सुनती। अरे ये मेरे पीछे कौन बोल रहा है? इनोला इधर गन चलता। ये बे तूने मेरे को गन से मारा, मेरे कुत्ते खा जाओ उसके ढूंगे में। ओ बॉस हम क्यों खाएं, आप खाओ ना। जो मेरी लड़ाई है मतलब ही मैं ही छोड़ूंगा। अरे तू तो छोड़ना, मैं छोड़ता हूँ अभी तेरे को। रुक ए नाचो रे टंगा लक्का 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 ढिंगे लक्का लक्का। तो गाइस यार थोड़े दिन बाद होली आने वाली है, तो गाइस यार यहाँ पे होली की भी वीडियो आएगी। तो सबसे पहले हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। ओके हाँ सुनो बे, तुम लोग भी तो डांस करो। अरे आप भूल गए कि हम डॉगी हैं। अरे हाँ रे तुम्हारी तो पो है। ये मजाक नहीं, यहाँ पे खा लूँगा ना पिछवाड़े में। हाँ अरे सॉरी यार, खा मत जाना वरना मैं तुम्हारे खा जाऊँगा। अरे खाएंगा तू आ जाना। एक ऐसी खाऊंगा देख लेना, मार लूँगा टीका के। अरे यार नहीं सॉरी खा मत जाना, खा गया तो तेरी ऐसी की तैसी, वरना तेरे को बेच दूंगा 1 लाख रुपए में। अरे 1 लाख रुपए में मैं उसको काट ही दूंगा आपके सामने। ये काटना मत, उसको काटा तो देख लेना। अबे यार ये कौन है मेरे पीछे है? इनोला की सोई टिंग लक लक इनोला। अरे तेरे क्या हो रहा है बेशरम कहीं के, तू मेरे पीछे क्यों पड़ा है? अरे यार तेरे पीछे गर्मी हवा आ रही है ना, तू पौधे जो रे, मैं वीडियो बना रही हूँ तेरे पिछवाड़ ही। अबे ओए मैं तेरा मारूंगा, टिक जा तू। अरे नोला क्या हो गया तेरे को, क्या टट्टी हो गई हो? अबे ओए गंदे कहीं के, मेरे से बात ना आए वरना मैं तेरा मारूंगा टिका के आज।